ओम जी, नमस्ते। मैं शिवम गर्ग आपके लिए लेकर के आया हूँ एक और वीडियो और एक और पतंजलि के प्रोडक्ट की जानकारी। इसका नाम है गिलोय घनबटी। आज के टाइम में बार बार बीमार पड़ना, बुखार, इम्यूनिटी कम होना, ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन हो गई है। अगर आप एक नेचुरल आयुर्वेदिक सॉल्यूशन चाहते हैं तो आज हम बात करेंगे गिलोय घनबटी के बारे में। गिलोय गिलोय को आयुर्वेद में अमृत कहा जाता है। इसको गुर्च भी कहते हैं और ये पतंजलि वेरियस फॉर्म में निकालती है, जैसे कि गिलोय जूस, गिलोय क्वाथ। लेकिन सबसे इजी जो मुझे लगता है वो गिलोय घनबटी है। ना बनाना ना मिक्स करना, सीधे निकालो गोली और खा लो। पतंजलि गिलोय घनबटी शुद्ध गिलोय के एक्सट्रैक्ट से बनाई जाती है। अच्छा, अब हम इसके बेनिफिट्स के बारे में आपको बताएंगे, जो कि है इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है, इम्यूनिटी बूस्टर है, टाइप ऑफ इम्यूनिटी बूस्टर। बार बार होने वाले बुखार, ज्वर में को सही करने में बहुत मददगार होता है। एलर्जी, इन्फेक्शन से लड़ने में सहायक होता है। डायबिटीज़ में शुगर कंट्रोल करने में मदद करता है। जोड़ों के दर्द और कमजोरी में लाभकारी होता है। ये तो होगा इसके फ़ायदे। अब हम डोज़ के बारे में बात करें तो 1 से 2 गोली सुबह और शाम गुनगुने पानी के साथ लिया जाता है। और अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप एज अ डॉक्टर एडवाइस भी इसको लें, और मैं यही एडवाइस करूँगा कि डॉक्टर एडवाइस से ही लें। अब इसमें सावधानी या कौन व्यक्ति इसको ना ले, प्रेग्नेंट लेडीज़, सीरियस इलनेस वाले पेशेंट पहले डॉक्टर से ज़रूर पूछ लें और समझ लें, उसके बाद इसका उपयोग करें। अब हम इसकी अगर आपको एमआरपी बताएंगे तो एमआरपी अब जीएसटी कम होने के बाद 93 हो गई है। पहले थी 100 रुपीज़ और ये इजीली अवेलेबल होती है सारे पतंजलि चिकित्सालय में। और आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी आपके अपने पतंजलि चिकित्सालय, हाथी मंदिर, करमेर रोड, उदय में। धन्यवाद।